एक गरीब नानी जंगल के किनारे से एक चांदी की चिड़िया खरीद कर लाती है। नाना शहर से एक कांच की चिड़िया लेकर आते हैं। नानी अपनी चिड़िया को प्यार से दाना खिलाती है और साफ पानी देती है। नाना अपनी चिड़िया को नजरअंदाज करके दोस्तों के साथ मस्ती करते हैं। नानी की चिड़िया हर सुबह लड्डू, समोसे और जलेबी देने लगती है। नाना की कांच वाली चिड़िया देखभाल की कमी से टूट जाती है। नानी मंदिर में बच्चों को खाना बांटती है। नाना छिपकर यह सब देखते हैं और जलन महसूस करते हैं। रात के अंधेरे में नाना चिड़िया को काला पानी पिला देते हैं। चिड़िया का रंग काला पड़ जाता है और वह कमजोर हो जाती है। सुबह नानी चिड़िया को इस हालत में देखकर रोने लगती है। नानी चिंता करती है कि अब बच्चों को खाना कैसे मिलेगा। चिड़िया कहती है कि लाइक और सब्सक्राइब से वह फिर से ठीक हो सकती है।